वेलकम टू आईजीएम कोचिंग इंस्टीट्यूट। दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम लोग रेलवे ग्रुप डी की भर्ती के लिए। दोस्तों अब होगी कड़ी शारीरिक परीक्षा। हाँ दोस्तों, जो पिछली बार की तुलना में दोस्तों हमारा इस बार कड़ी शारीरिक परीक्षा होगी। ठीक है, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे ये हमारी न्यूज़ है livehindustanCom की। और दोस्तों आपको सबको पता भी होगा इस बार हमारा ग्रुप डी का दोस्तों जो हमारा फिजिकल होगा वो थोड़ा पिछली बार की तुलना में थोड़ा हार्ड होगा। दोस्तों पूरी न्यूज़ जानते हैं। इससे पहले दोस्तों मैं आपसे करूँगा गुजारिश की चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें। तो बताया गया है रेलवे ग्रुप डी की भर्ती की अब देखिए दोस्तों यहाँ बताया गया है रेलवे ग्रुप डी की भर्ती के नियम अब कड़े कर दिए गए हैं। पुरुष के लिए तो दोस्तों शारीरिक योग्यता परीक्षा कड़ी हो गई है। अब महिला के लिए भी दोस्तों कड़ी इम्तिहान से गुजरना पड़ेगा। उन्हें अब पुरुष की बराबर बराबर ही दौड़ लगानी पड़ेगी। जैसा कि दोस्तों आपको पता होगा कि 1-1 किलोमीटर दोनों को दौड़ना है। ठीक है, और दोनों को वजन उठाना है। जो दोस्तों हमारा वजन उठाना है दोस्तों इस बार से नया नियम लागू हुआ है। इस संबंध में रेलवे भर्ती बोर्ड की ओर से उत्तर मध्य रेलवे के प्रमुख दोस्तों कार्मिक अधिकारी समेत सभी रेलवे जोन को पत्र भेजा गया है। रेलवे बोर्ड की नए आदेश के तहत दोस्तों अब ग्रुप डी भर्ती में शामिल होने वाले अभ्यर्थियों को दोस्तों कड़ी योग्यता परीक्षा पास करनी होगी। इसके लिए शारीरिक योग्यता परीक्षा के नियमों में बदलाव करते हुए पूर्व की तरह दोस्तों यहाँ बताया गया है पूर्व की तरह वजन उठवाना भी शामिल किया गया है। देखो दोस्तों हमारा पहले वजन नहीं उठाया जाता था, अब यहाँ वजन यहाँ पर लागू होगा उठाना। ठीक है, जो दोस्तों मेल होंगे पुरुष अभ्यर्थियों के लिए 35 किलोग्राम वजन उठाकर 100 मीटर की दूरी को दोस्तों 2 मिनट में तय करनी होगी। ठीक है, और यह काम एक प्रयास में ही कर दिखाना होगा। जो अभ्यर्थी वजन बीच में नीचे उतारने के बाद दोबारा रख कर चलेगा उसे अयोग करार दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, मतलब ये है कि दोस्तों आपको एक बार में आपको जो आपका वजन है दोस्तों एक बार में आपको 2 मिनट में दोस्तों 100 मीटर यहाँ पर दौड़ना है। ठीक है, यहाँ पर ले जाना है उसको। इसके साथ ही दोस्तों पुरुष अभ्यर्थियों को 1 किलोमीटर की दौड़ 4.25 मिनट में पूरी करनी होगी। देखिए दोस्तों आपको पता होगा कि दोस्तों हमारे ग्रुप डी में 1 किलोमीटर दौड़ना है 4.25 मिनट में। ठीक है, अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं महिला अभ्यर्थियों की। ठीक है, जैसा कि दोस्तों आपको पता होगा महिला अभ्यर्थियों को भी अब 1 किलोमीटर की दौड़ पूरी करनी होगी। दोस्तों जो हमारी दोस्तों महिला हैं उन्हें पहले 1 किलोमीटर नहीं दौड़ना पड़ता था। ठीक है, इस बार से हमारा उन्हें 1 किलोमीटर दौड़ना पड़ेगा और उन्हें इसके लिए पुरुषों की तुलना में 1 मिनट 25 सेकंड ज़्यादा समय दिया जाएगा। मतलब दोस्तों उन्हें टोटल हमारा 5 मिनट 40 सेकंड दिया जाएगा। ठीक है, और उन्हें दौड़ पूरी करनी होगी। उन्हें दोस्तों योग करार दिया जाएगा जब ये पूरी दौड़ कर लेंगे इतनी 5 मिनट 40 सेकंड में। ठीक है, इसके अलावा उन्हें 20 किलोग्राम का बोझ उठाकर 100 मीटर की दूरी 2 मिनट में तय करनी होगी। ठीक है, यह काम एक प्रयास में ही पूरा करना पड़ेगा वरना उन्हें योग्य माना जाएगा। ठीक है, रेलवे बोर्ड की डिप्टी डायरेक्टर स्थापना दोस्तों हमारी जो एन द्वितीय रविशेखर की ओर से यह पत्र जारी पत्र में कहा गया है कि भविष्य में होने वाली सभी ग्रुप डी भर्तियों में यह शारीरिक योग्यता परीक्षा ली जाएगी। ठीक है, अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं ये दोस्तों हमारा जो पहले दोस्तों ग्रुप डी परीक्षा होती थी 2012 में, जब हमारे नियम क्या थे। ठीक है, ये नए नियम तो दोस्तों इस बार से आए हैं। जैसा कि दोस्तों आपको पता होगा नया नियम हमारा ये है दोस्तों, ये आपको समय कम दिया जा रहा है दोस्तों, और आपको जो नया नियम है वो आपको वजन लेके दौड़ना पड़ेगा। ठीक है, और दोस्तों महिला के लिए दोस्तों ये नया नियम है दोस्तों। पहले महिला को 1 किलोमीटर नहीं दौड़ना पड़ता था, इस बार से महिला को 1 किलोमीटर दौड़ना पड़ेगा। ठीक है, अब हम ये देख लेते हैं दोस्तों पहले हमारे 2012 में क्या नियम थे। पुरुषों के लिए दोस्तों हमारा नियम था जो 2012 में दोस्तों 4.25 मिनट में 1 किलोमीटर की दौड़ पूरी करने का नियम लागू है। ठीक है, अब दोस्तों इसमें पहले तक 6 मिनट में 1.5 किलोमीटर दौड़ लगाने का नियम था। ठीक है, दोस्तों पुरुषों के लिए 6 मिनट में 1.5 किलोमीटर दौड़ लगाने का नियम था। दोस्तों महिलाओं के लिए पहले नियम क्या था देख लीजिए। ग्रुप डी भर्ती के लिए महिला अभ्यर्थियों के लिए दोस्तों वर्ष 2012 में और इससे पहले भी 3 मिनट में ओनली 400 मीटर दौड़ती थी महिलाएं। देखिए दोस्तों यहाँ पर थोड़ा जो दोस्तों हमारा जो महिलाओं के लिए दोस्तों यहाँ पर प्रॉब्लम हो गई है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर हमारा एक जो 400 मीटर दौड़ती थी पहले, अब हमारा 1 किलोमीटर कर दिया गया है, जिसे बढ़ाकर अब 1 किलोमीटर कर दिया गया है। देखिए दोस्तों आपको जो मैंने जो जानकारी दी है दोस्तों, आपको जानकारी दोस्तों पसंद आई तो वीडियो जैसा कि दोस्तों मैंने बताया यहाँ पर जो दोस्तों वीडियो में बहुत सी यहाँ पर जानकारी दी है। अगर दोस्तों हमारी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।